जलाशय, जल संचय, जल संरक्षण के लिए बनाया गया यह स्थान, यह भवन जो आपको दिखाई दे रहा है, यह जल संचय के लिए बनाया गया स्थान है। सदियों पहले इसी तरह से जल को संचय किया जाता था। जैसे कुओं, पहाड़ी क्षेत्र में इन्हें नौला कहा जाता है, नौला। तो इसमें इस तरह की बनावट है। कोई पानी का स्रोत यहाँ पर पहले होता था और बाद में उस स्रोत को संरक्षण देने के लिए इस तरह का एक भवन बनाया गया। ये सीढ़ी नुमा नीचे जहाँ स्रोत निकला हुआ होगा वहाँ से ऊपर को चिनाई की गई है। ये खूबसूरती से बनाया गया। आजकल तो नलों से, बड़े बड़े पोखरों से, नालों से पानी को लाकर संग्रहित किया जाता है। सीमेंट की टंकियाँ बनाई जा रही हैं और इनकी ओर ध्यान नहीं दिया जा रहा है, जबकि ये भी एक साफ शुद्ध ज़मीन से निकले हुए स्रोत हैं जो बहुत लाभदायक जल प्रदान करते हैं। ये पूरी आबादी है, गांव की आबादी, सामने आबादी। पहले इसी नाले से सभी लोग पानी का उपयोग किया करते थे। इस नाले को यही सामने रहने वाली श्रीमती सरला देवी कांडपाल, पत्नी श्री प्रेम वल्लभ कांडपाल, रिटायर्ड फॉरेस्टर, वन दरोगा थे वो। श्रीमती सरला देवी कांडपाल ने अपने पति के सहयोग से ज़रूरत समझने पर इस नाले का निर्माण कराया। पहले एक स्रोत और एक खाली एक टैंकी की तरह खुले में था, तो उन्होंने इसकी ज़रूरत समझी पानी को साफ़ शुद्ध रखने के लिए और उसके संरक्षण के लिए उन्होंने यह नाले का निर्माण कराया। लेकिन आज इसको ज़्यादा इस पर ध्यान नहीं दिया जा रहा है। श्री प्रेम वल्लभ जी ने पानी को रोकने के लिए यहाँ पर कुछ पेड़ भी लगाए हैं ताकि पानी नीचे ना गिरे, इसमें से विलुप्त ना हो जाए। ये आम का पेड़, ये तिमिल का पेड़, इन पेड़ों की जड़ों ने पानी को यहाँ पर रोका हुआ है और पानी साफ शुद्ध और ठंडा आता है। जनप्रतिनिधि, गांव के प्रतिनिधि, सरकार वैसे तो कई योजनाएं लाती हैं गांव के सौंदर्यीकरण के लिए, जल संचय, जल संरक्षण, भूमि संरक्षण, वन संरक्षण, लेकिन इन चीज़ों का ध्यान नहीं दिया जा रहा, जबकि ये पौराणिक चीज़ें हैं। सदियों पहले शायद सदियों पहले इसका निर्माण किया होगा और इसका उपयोग किया होगा इस नाले के जल का, लेकिन आज इसको संरक्षित नहीं किया जा रहा है, जबकि देखा जाना ज़रूरी है, देखा जाना चाहिए।
गांव की आबादी के सभी लोग पहले यहाँ पर आया करते थे, लेकिन आज ज़रूरत नहीं है तो इसको तिरस्कृत किया जा रहा है। लेकिन इस नाले का अस्तित्व बरकरार रहेगा।